बता दें आपको, खाना खाने के बाद डकार आना ये एक नेचुरल प्रक्रिया है। ऐसा ज़्यादातर लोगों के साथ होता है कि खाना खाने के बाद डकार आती है तो माना जाता है कि खाना अच्छे से पच गया है। लेकिन कई ऐसे लोग भी होते हैं जिन्हें ज़रूरत से ज़्यादा यानी कि पूरे दिन ही डकार आती रहती है, फिर चाहे उन्होंने खाना खाया हो या ना खाया हो। कई बार तो इस आदत की वजह से हमें कई लोगों के सामने शर्मिंदगी का सामना भी करना पड़ता है। आपको बता दें, बार बार डकार आना बहुत से बीमारियों की ओर इशारा करता है। ये इस बात की ओर इशारा करता है कि आपके पेट में पाचन क्रिया सुचारू रूप से काम नहीं कर रही। तो चलिए आपको आज बता देते हैं कि और किन किन वजहों से आपको डकार आती है। दिन भर डकार आने की पहली वजह तो होती है पेट में हवा का भर जाना। खाते समय अगर आपके पेट में भी ज़्यादा हवा भर गई तो भी डकार की समस्या हो सकती है। अगर आप बहुत बड़ा निवाला मुंह में डालकर बिना ठीक ढंग से चबाए खा लेते हैं तो इससे पेट में हवा भर जाती है। इस स्थिति को एरोफेजिया कहते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि खाने को खूब चबाकर और छोटे छोटे निवालों में खाया जाए। अगर आप गलत खान पान करते हैं तब भी आपको डकार आने की समस्या हो सकती है। चना, उड़द जैसी दालों के अलावा कई तरह की सब्जियों, जंक फूड, सॉफ्ट ड्रिंक जैसे खाद्य पदार्थों के सेवन से गैस की समस्या हो सकती है और पेट में कब्ज हो जाती है। इस वजह से भी डकार आने की समस्या हो सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि अपने खाने में फाइबर युक्त आहार को ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करें। इसी के साथ हम आपको बता दें, अगर आपका वज़न अचानक से ही कम हो रहा है तब भी आपको डकार आनी शुरू हो सकती है। बता दें, जब आपका खाना ठीक से नहीं पच पाता तो वज़न तेज़ी से घटने लगता है और ऐसी किसी एलर्जी या फिर इरिटेबल बाउल सिंड्रोम की वजह से ये हो सकता है। कभी कभी कम होते वज़न के साथ डकार आती है तो ये पेट के कैंसर की तरफ भी इशारा करता है। इसके अलावा डकार आने की एक वजह तनाव भी है। आपको जानकर हैरानी होगी कि बहुत से लोगों में बार बार डकार आने की वजह तनाव भी होता है। जीवन में आने वाले किसी बड़े भावनात्मक परिवर्तन या फिर तनाव की वजह से भी डकार की समस्या हो सकती है। एक शोध में ये पता चला है कि 65% लोगों में डकार आने की समस्या सिर्फ इस वजह से होती है क्योंकि वो तनावपूर्ण जीवन शैली जी रहे होते हैं। तो अगर आपको भी पूरा दिन ज़रूरत से ज़्यादा डकार आती है तो आपको इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। क्यूरेन हेल्थ डेस्क से आरती की रिपोर्ट।